एवरीवन। मुसीबतों से घबराती नहीं, मुसीबतों से घबराती नहीं, कोई पल नहीं जो मुस्कुराती नहीं। जी हाँ, मैं कल्पना शर्मा, बीकानेर राजस्थान से, वो शहर जो देश ही नहीं विदेशों में अपनी बहुत सी चीजों के लिए पहचान बना चुका है। वहाँ का खट्टा मीठा नमकीन रसगुल्ले पिस्ता कला बांधनी बंदेज और वहाँ का फोक सबसे आप परिचित हैं। बचपन की आंखों ने जो सपना देखा, फाइनली उम्र के इस हसीन पड़ाव पे वो सपना पूरा होने जा रहा है। हसीन इसलिए कहूंगी, ये उम्र का वो पड़ाव है जहाँ पर होश और जोश दोनों का बैलेंस होता है। चूंकि मैं योग ट्रेनर हूँ तो मुझे बैलेंस करना आई थिंक थोड़ा सा औरों से बेटर आता है, क्योंकि मेरा रोज का प्रोफेशन है। मैं इसके साथ सोती हूँ, उठती हूँ, बैठती हूँ, जगती हूँ, एक जिंदगी जीती हूँ सुबह से शाम। 29 gold with 3 silver medal in various competition. Kalpana Sharma, thanks once again.